देखिए गाइस, अगर आपको लॉन्ग वीडियो वायरल करना है तो उसके लिए हैशटैग वाला कीवर्ड चाहिए। इसके लिए आपको गूगल में ओपन आ जाना है। गूगल में आ जाने के बाद उसके बाद इसमें सर्च करना है कीवर्ड आएगा, उस पर क्लिक करना है। फिर ऊपर वाला जो वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक करके उसको खोल देना जाना है। जब ये ओपन हो जाएगा तो गाइस उसके बाद आपको जिस भी टॉपिक का कीवर्ड चाहिए उस पर क्लिक करके उस चीज़ का नाम लिखना है। जैसे कि मुझे खान सर के ऊपर चाहिए, KHN खान SAR सर। उसका सर्च बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद गए देखिए 158 कीवर्ड दे दिया है। उसके बाद एक एक सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से जैसे मैं कर रहा हूँ गाइड। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए गाइड। उसके बाद यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी हो जाने के बाद गाइज फिर से बैक आएंगे, YT स्टूडियो में जाएंगे। उसके बाद देख सकते हैं गाइज मेरा ये न्यू चैनल है। उसके बाद शॉर्ट सिलेक्ट करेंगे गाइज। उसके बाद अपने वीडियो के एडिट में जाएंगे। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में उसको पेस्ट कर देंगे गाइज। पेस्ट हो जाने के बाद सेव कर देंगे। इस तरह से हो जाएगा गाइज, तो आपके वीडियो पर व्यूज आने लगेगा गाइज। वीडियो अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दें। देखिए गाइज, अगर आपको लॉन्ग वीडियो वायरल करना है तो उसके लिए हैशटैग वाला कीवर्ड चाहिए। इसके लिए आपको गूगल में ओपन आ जाना है। गूगल में आ जाने के बाद उसके बाद इसमें सर्च करना है कीवर्ड आएगा, उस पर क्लिक करना है। फिर ऊपर वाला जो वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक करके उसको खोल देना जाना है। जब ये ओपन हो जाएगा तो गाइज उसके बाद आपको जिस भी टॉपिक का कीवर्ड चाहिए उस पर क्लिक करके उस चीज़ का नाम लिखना है। जैसे कि मुझे खान सर के ऊपर चाहिए, KHN खान SAR सर। उसका सर्च बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद गए देखिए 158 कीवर्ड दे दिया है। उसके बाद एक एक सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से जैसे मैं कर रहा हूँ गाइड। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए गाइज। उसके बाद यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी हो जाने के बाद गाइज फिर से बैक आएंगे, YT स्टूडियो में जाएंगे। उसके बाद देख सकते हैं गाइज मेरा ये न्यू चैनल है। उसके बाद शॉर्ट सिलेक्ट करेंगे गाइज। उसके बाद अपने वीडियो के एडिट में जाएंगे। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में उसको पेस्ट कर देंगे गाइज। पेस्ट हो जाने के बाद सेव कर देंगे। इस तरह से हो जाएगा गाइज, तो आपके वीडियो पर व्यूज आने लगेगा गाइज। वीडियो अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दें।